ਗੱਡੀ ਨੀਚੋਂ ਸਾਫ ਹੈ, ਕੋਈ ਰਸਟਿੰਗ ਵਗੈरह नहीं हैगी, कोई लीकेज वगैरह नहीं लग रही ਇਹਦੀ। इंजन फ्लैशिंग पाती सी, ਇਹਨੂੰ ट्रेन आउट कर दी है, बाहर कट दिए तेल गंदे ਨੂੰ। ਇਹ ਸਾਰਾ गंदगी निकल गई, देखो कितना काला है पिया, सारी गंदगी कट दिंदा है। ये तेल काला है तो इनू जरूरी है पाओ, पावांगे थोड़ी जो नवा तेल पावांगे ਉਹਦਾ बेनीफिट अच्छा मिलेगा तुहानू।